हाय फ्रेंड्स, नमस्कार एंड गुड इवनिंग। आज इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं दोस्तों कीबोर्ड के कंप्लीट गाइड के बारे में। अगर एक फुल साइज का कीबोर्ड हमारे पास है जिसको हम एक स्टैंडर्ड कीबोर्ड या मल्टीमीडिया कीबोर्ड बोलते हैं, तो उस कीबोर्ड में 104 से लेके 108 टोटल बटन्स होते हैं। अब हर बटन का अपना एक अलग काम होता है और एक पर्टिकुलर कीबोर्ड को अलग अलग सेक्शन में डिवाइड किया जाता है दोस्तों। जैसा कि आप इस चित्र में देख सकते हैं। जैसे अगर हम टॉप रोज से देखेंगे तो ये पहला वाला बटन है एस्केप की। उसके बाद F1 से लेके F12 तक ये हमारे फंक्शन कीज होते हैं। ये कुछ स्पेशल काम के लिए हमारा होता है, जैसे स्क्रीनशॉट वगैरह लेने के लिए ये सारे हमारे बटन्स होते हैं, या फिर स्क्रॉल को लॉक करने के लिए होता है। ये हमारा एक स्पेशल न्यूमेरिक कीपैड है दोस्तों। उसके बाद A से लेके Z तक ये सारे हमारे अल्फ़ाबेट्स होते हैं। उसके बाद इस वाले सेक्शन में, इस वाले पूरे सेक्शन में अगर आप देखोगे तो यहाँ हमारे पास है A से लेके Z तक, +1 से लेके आपका 9, 0 भी उसमें इंक्लूड है, प्लस और माइनस भी है उसमें, स्टार भी है और डिविजन्स के लिए भी सिंबल है उसमें। उसके बाद आपका इसमें होता है टैब, कैप्स लॉक, शिफ्ट, कंट्रोल, ऑल्ट, विंडोज की, स्पेस बार, इंटर, बैक स्पेस। ये हमारा जो कीज है दोस्तों, इसको हम बोलते हैं कर्सर की, यानी एक से इधर उधर मूवमेंट करने के लिए इसका यूज होता है। और यहाँ पर भी हमारे कुछ स्पेशल बटन्स होते हैं, जैसे होम की, एंड की, ऐसे कुछ हमारे पास स्पेशल बटन्स होते हैं। तो अगर हम टोटल बटन्स के नंबर्स को इंक्लूड कर लें तो एक स्टैंडर्ड कीबोर्ड में हमारे पास 104 से लेके 108 बटन्स होते हैं और हर बटन का अपना एक स्पेसिफिक रोल होता है। आज हम कुछ बात करेंगे A से लेके Z तक जो हमारे पास अल्फ़ाबेट्स हैं उसके बारे में बात करेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे न्यूमेरिक कीपैड का, जो 0 से लेके 9 तक का होगा। कुछ उसके पास जो हमारे पास स्पेशल बटन्स हैं, जैसे टैब की, कैप्स लॉक, शिफ्ट, स्केप और उसके बाद बैक स्पेस, डिलीट और इंटर, इन सारे बटन्स के बारे में बात करेंगे। क्योंकि अगर सारे बटन्स के बारे में आज ही बात होगा तो ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा दोस्तों और आपको भी सीखने में मज़ा नहीं आएगा। तो आज हम बात करेंगे कुछ स्पेशल बटन्स के बारे में पहले, फिर उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे टाइपिंग। तो चलते हैं। मैं एक एक्सेल प्रोग्राम खोल के रखा हूँ दोस्तों। आप लोग यहाँ चाहो तो EXCEL इसका शॉर्टकट कीज होता है, यहाँ से भी आप ओपन कर सकते हो। जैसा कि मैंने ओपन कर लिया, एक्सेल में मैंने क्लिक किया। यहाँ पर मैं कुछ लिखता हूँ दोस्तों। मान लो मैंने लिख दिया, यहाँ मैंने लिखा MBIT कंप्यूटर्स is always willing to educate the students who are in need of quality education through YouTube without making the payment। ऐसा मैंने लिख दिया। अब इसमें देखो दोस्तों, मैंने इसमें क्या क्या किया। MBIT का यम हमारा क्या है, कैपिटल है। अब हमने इसको यम कैसे कैपिटल बनाया, इसको हम थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं, जूम साइज हम बढ़ा देते हैं दोस्तों, ताकि आपको आसानी से समझ में आएगा। यम कैपिटल हमने किया। जब शिफ्ट दबा के यम बटन दबाएंगे तो यम हमारा हो जाएगा कैपिटल। उसके बाद हमने लिखा है VIIT। उसके बाद MBIIT और कंप्यूटर्स के बीच में एक गैप है जिसको हम स्पेस बोलते हैं, और ये गैप हम फिल करते हैं स्पेस बार से। यानी ये हम किससे करते हैं दोस्तों, यहाँ पर इसको मैं समझाता हूँ। ये जो स्पेस बार है, ये जो स्पेस बार है, इससे उस गैप को हम लाते हैं। और शिफ्ट दबा के जब हम कोई एक की प्रेस करते हैं, शिफ्ट दबाने के बाद कोई भी की जब हम प्रेस करते हैं तो वो की क्या होता है, वो कैपिटल लेटर में आता है। फिर हम चलते हैं बैक टू एक्सेल में चलते हैं दोस्तों। ये वाली पेज है हमारी। अब यहाँ हमने क्या किया है, हमने यहाँ लिया है स्पेस। अब फिर कंप्यूटर्स का सी क्या है, कैपिटल है, तो हम कंप्यूटर्स लिख दिया, स्पेस इज लिखा, ऑलवेज स्पेस विलिंग टू एजुकेट स्पेस द स्टूडेंट्स
ऐसे लिखा है, इंटर मारा, इतना लिख के आ गया। मैं आप लोगों को विनवर्ड में लेके चलता हूँ, विनवर्ड टाइप करता हूँ, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, यहाँ थोड़ा और अच्छी तरीके से एक्सप्लेन किया जा सकता है। मैंने यहाँ लिखा राम इज अ गुड बॉय, फुल स्टॉप। अब ये चीज़ें हमने कैसे लिखा दोस्तों, अब देखो मैं आपको समझाता हूँ। मैं इसको डिलीट किया, मैंने लिखा राम, मुझे लिखना राम का आर मुझे कैपिटल लिखना है, तो शिफ्ट दबा के उस की को दबाएंगे, आर शिफ्ट दबा के आर को दबाएंगे तो आर हमारा क्या होगा, कैपिटल में आएगा, RAM। अब हमें क्या देना है, एक गैप देना है, स्पेस, ऐसे इज स्पेस ए स्पेस, राम इज अ गुड बॉय। फुल स्टॉप के लिए, फुल स्टॉप के लिए हमारे पास एक बटन है, ये आप यूज करोगे फुल स्टॉप के लिए। ये जो बटन है इसमें दिख नहीं रहा अच्छे से, ये बटन है फुल स्टॉप के लिए दोस्तों। देखता हूँ हमारे पास कोई दूसरा कीबोर्ड का है क्या, आपको ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ में आएगा उसमें। अगर कीबोर्ड है हमारे पास तो एक दूसरा कीबोर्ड देखता हूँ, एक दूसरा इधर है, हाँ ये देखता हूँ, इस कीबोर्ड में आपको मिलेगा दोस्तों, ये देख लो, यहाँ आपको मिल जाएगा। ये जो बटन है, ये जो बटन है, इस बटन का यूज होता है फुल स्टॉप करने के लिए, यानी एक सेंटेंस जब खत्म होता है तो उसके बाद जब हम दूसरे सेंटेंस पे जाते हैं तो उसके पहले हमें उस सेंटेंस को फुल स्टॉप देना पड़ता है, फिर हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जंप करते हैं। राम इज अ गुड बॉय। अब मुझे क्या करना है, यहाँ से फिर एक स्पेस लेनी है, फिर मैंने स्पेस लिया, मेरे को लिखने का है कि राम, RAM, राम आर कैपिटल किया, राम सिट्स इन अ विलेज, फिर फुल स्टॉप। अब मुझे दूसरे लाइन में आना है, तो दूसरे लाइन के लिए हम क्या करेंगे, इंटर बटन का प्रेस करेंगे। जैसे इंटर बटन का प्रेस किया तो हमारा ये क्या होगा, दूसरे लाइन में आएगा। तो हमने लिखा राम स्टडीज इन क्लास 9। तो अभी तक मैंने क्या क्या चीज़ किया, अभी तक मैंने शिफ्ट का यूज किया टू कैपिटलाइज a character, we use shift और प्लस कैरेक्टर, जो भी कैरेक्टर होगा तो हमारा उसमें क्या होगा, शिफ्ट प्लस कैरेक्टर गलत हो गया क्या यार, नहीं सही है दोस्तों, शिफ्ट प्लस कैरेक्टर होगा, तो ये वो पर्टिकुलर लेटर हमारा कैपिटल में आएगा। अब चलते हैं नेक्स्ट लाइन के लिए, हम क्या करते हैं, नेक्स्ट लाइन में आने के लिए we use enter button to enter in a new line। ये चीज़ें हमने आपको पता है। अब हम एक चीज़ क्या करते हैं दोस्तों, मान लो मैंने यहाँ लिखा RAM, राम इज अ गुड मैन। अब यहाँ आप देखोगे राम का जो स्पेलिंग है वो इनकरेक्ट है, और बिकॉज ऑफ दैट राम के नीचे एक रेड कलर का अंडरलाइन बन गया है, तो एक एम को हमें एक ए को हमें क्या करना है, यहाँ से डिलीट करना है। तो यहाँ अब यूज होगा आपका, या तो आप डायरेक्ट माउस से जंप कर लो या फिर आप कीबोर्ड का यूज करोगे। माउस से अगर करने का होगा तो ए के जगह पे माउस का जो पॉइंटर होगा उसको ऐसे क्लिक करो दोस्तों, उसके बाद ये क्या होगा, कर्सर जो ब्लिंक कर रहा है उसको हम कर्सर बोलते हैं, और यहाँ अब यूज आएगा आपका बैक स्पेस या फिर डिलीट बटन का। अगर बैक स्पेस यूज करोगे तो जो पीछे वाला ए है वो यहाँ से हट जाएगा, देख लो। कंट्रोल जेड मैंने किया, ये अंडू कमांड होता है दोस्तों, एक स्टेप, यानी जो हमने डिलीट किया था उसको फिर से वापस लाने के लिए। और अगर हम यहाँ मान लो हमारा कर्सर यहाँ है, इस कर्सर को हमें ए और एम के बीच में लेकर जाना है कीबोर्ड के मदद से, तो हम कैसे करेंगे, हम चलते हैं इस फोटो में, ये वाली फोटो में चलते हैं दोस्तों। ये जो बटन है हमारा, जो डायरेक्शन कीज है हमारा, यानी ये अप डायरेक्शन की, ये बॉटम यानी नीचे आने के लिए, और ये हमारा क्या है लेफ्ट में, ये हमारा क्या है राइट में जाने के लिए। इसका यूज करके हम यहाँ इसको डिलीट कर सकते हैं। तो हम करते क्या, चलते हैं दोस्तों बैक स्पेस, देख लो हमने क्या किया, एक एरो बटन जो हमारा उसका हमने यूज किया, देख लो इधर आ रहे हैं हम,
चलो उधर आर के बाद का जो है उसको डिलीट करने का है, बैक स्पेस से यहाँ डिलीट कर सकते हैं, या हमारे पास जो दूसरा ऑप्शन है दोस्तों वो डिलीट बटन है। अगर डिलीट बटन करेंगे तो भी हमारा एक यहाँ डिलीट नहीं दूसरा बटन प्रेस हो गया, बैक स्पेस डिलीट। डिलीट किधर है? एक्चुअली ये लैपटॉप है दोस्तों, लैपटॉप में बहुत छोटा छोटा बटन होता है, डिलीट इधर है, मैंने एक डिलीट किया। तो राम इज अ गुड मैन। तो आप लोग यहाँ अभी तक क्या सीखे? आपने सीखा कैसे किसी कैरेक्टर को जो गलत हो गया किसी वर्ड के बीच में उसको कैसे डिलीट करना है विद द हेल्प ऑफ डिलीट और बैक स्पेस। तो बैक स्पेस और डिलीट ऑप्शन का यूज क्या होता है? बैक स्पेस एंड डिलीट buttons are used to delete any unwanted character from the word or sentence। ठीक है दोस्तों, अब आगे चलते हैं, फुल स्टॉप कर देते हैं यहाँ पर, आगे चलते हैं। तो आप लोग यहाँ क्या क्या चीज़ सीखें? आपने सीखा, इस इमेज में चलते हैं, आपने सीखा डेल बटन का यूज। ये भी इमेज थोड़ा छोटा करते हैं दोस्तों तो ज़्यादा क्लियर दिखाई देगा। गूगल में चलते हैं, कुछ एक क्लियर इमेज लेते हैं। कीबोर्ड पिक्स इन फुल एचडी करके सर्च मारते हैं तो यहाँ हमारे पास मिल जाएगा कीबोर्ड का फुल एचडी का। इसको ओपन कर लेते हैं दोस्तों। यहाँ चलते हैं, यहाँ देख लो आप। तो आपने क्या क्या चीज़ें यूज किया? आपने यूज किया अभी तक शिफ्ट का, ये जो शिफ्ट है आपने इसका यूज किया। उसके बाद आपने किसका यूज किया? आपने यूज किया है बैक स्पेस का। और उसके बाद आपने क्या यूज किया? ये डिलीट बटन का। आपने क्या यूज किया? एंटर का। और आपने क्या यूज किया? स्पेस बार का। एक बार फिर से समझाता हूँ। शिफ्ट का यूज होगा, शिफ्ट दबा के अगर किसी कैरेक्टर को दबाएंगे तो वो कैरेक्टर आपका कैपिटल लेटर में आएगा। इंटर बटन का यूज किस लिए है? इंटर बटन का यूज है दूसरे लाइन में आने के लिए, यानी लाइन चेंज करने के लिए। स्पेस का मतलब क्या हो गया? एक गैप देने के लिए, एक वर्ड से दूसरे वर्ड के बीच में जब हमें गैप देना होता है तो हम यूज करते हैं स्पेस बार का। और अब हम बात करते हैं कैप्स लॉक बटन और एस्केप बटन का क्या काम है। यहाँ चलते हैं दोस्तों। अब मान लो मुझे जितना भी मैं लिख रहा हूँ सब कुछ मुझे कैपिटल में लिखना है। तो अगर मैं ऐसे ही नॉर्मली लिखूंगा, देख लो मैंने लिखा देयर इज अ गुड पर्सन नेम्ड राहुल, फुल स्टॉप दिया। मान लो मुझे इस पूरे कैरेक्टर को, इस पूरे सेंटेंस को कैपिटल में लिखना है, तो हम अगर कैप्स लॉक ऑन करेंगे तो अब हम अगर लिखेंगे देयर इज अ गुड पर्सन नेम्ड राहुल इन आवर विलेज, तो ये पूरा का पूरा क्या होगा? कैपिटल में आएगा। यानी अभी आपको यहाँ समझने की ज़रूरत क्या है दोस्तों? यहाँ समझने की ज़रूरत है, मैं इसको थोड़ा छोटा कर देता हूँ। यहाँ समझने की ज़रूरत ये है कि कैप्स लॉक का यूज किसके लिए होता है? कैप्स लॉक बटन, कैप्स लॉक ऐसे होता है दोस्तों। कैप्स लॉक इज यूज्ड to write the characters in capital letter। ठीक है दोस्तों, तो हमने आपको एक्सप्लेन कर दिया कैप्स लॉक, हमने आपको एक्सप्लेन कर दिया शिफ्ट बटन, हमने आपको एक्सप्लेन कर दिया बैक स्पेस, हमने आपको एक्सप्लेन किया एंटर, और हमने आपको एक्सप्लेन किया स्पेस बार का। अब यहाँ चलते हैं, हम यूज करते हैं एक और बटन का। गूगल में चलते हैं दोस्तों। यहाँ वाला इमेज काफ़ी क्लियर था। ये जो बटन है हमारा एरो बटन, जिसको हम डायरेक्शंस बटन्स बोलते हैं, इस बटन्स का पहले यूज आपको सिर्फ बता देता हूँ मैं। अभी देखो ये हमारा कर्सर, इस कर्सर को ऊपर लेकर जाना है तो हम क्या करेंगे? ऊपर को कर्सर लेकर जाने के लिए हम इस वाले बटन का यूज करेंगे, अप एरो की। देख लो कैसे, अप एरो की, ऊपर गया, डाउन एरो की मतलब ये नीचे आएगा, राइट में लेकर जाने के लिए इसका यूज करेंगे, लेफ्ट में आने के लिए इसका यूज करेंगे दोस्तों। तो हमारे पास इसमें 4 एरो बटन्स हैं। ये कौन है? अप एरो की। ये कौन है? डाउन एरो की। ये है लेफ्ट और ये है राइट। तो हमने इसके बारे में भी आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया।
मुझे लगता है ये वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा दोस्तों, बाकी चीज़ें मैं आपको इसके सेकेंड पार्ट में बताता हूँ। तब तक के लिए आप सभी को थैंक्स अ लॉट।